जलालपुर भटिया में ट्रक की मोटरसाइकिल को टक्कर, हादसे के नतीजे में एक शख्स जाबहक, खातून शदीद जख्मी। खातून को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जलालपुर भटिया पिंडी पटिया रोड पर ट्रक की मोटरसाइकिल को टक्कर से एक शख्स मौके पर जान बहक और खतून शदीद जख्मी हो गई। जख्मी खतून को जलालपुर भटिया अस्पताल मुंतकिल किया गया। यहाँ पर खतून की हालत तफ्तीशनाक होने पर ट्रामा सेंटर मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर ट्रक ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया और ट्रक को तहवील में लेकर कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी। हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।